मानो बकरी और उसका बेटा बिल्लू जंगल में रहते थे और वो नदी पर पानी पीने आए थे। बिल्लू अभी बहुत छोटा था। मानो बकरी ने कहा, बिल्लू बेटा जल्दी से पानी पी लो। बिल्लू जैसे ही नदी से पानी पीने लगा वो नदी में गिर गया। बकरी ने खुद ही छलांग लगाई अपने बेटे को बचाने के लिए और उसको बचा लिया, उसको बाहर निकाल दिया, लेकिन खुद पानी में बह गई। ये एक माँ का प्यार है। प्यारे बच्चों, लाइक तो करो वीडियो को और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगली वीडियो तक के लिए। और हाँ, फिर क्या हुआ हम आपको बताते हैं। कर लिया चैनल सब्सक्राइब? ठीक है। और फिर बिल्लू रोने लगा अपनी मम्मा को याद करके, क्योंकि उसकी मम्मा तो पानी में बह गई थी। टूनी और कुक्कू नदी पर पानी पीने आए तो उन्होंने देखा कि बिल्लू तो बहुत रो रहा है। उन्होंने कहा, अरे क्यों रो रहे हो? तो बिल्लू ने कहा, मेरी मम्मा पानी में बह गई, मुझे बचाते बचाते मैं अब क्या करूं? मैं अकेला हूं, मैं अपनी माँ के बगैर कैसे रहूँगा? बहुत रो रहा था बेचारा छोटा सा बकरी का बच्चा। कुक्कू भी रोने लगा। उसकी माँ ने कहा, अरे अरे रोना बंद करो। क्या हुआ तुम्हारी मम्मा अगर पानी में बह गई? मैं तुम्हारी माँ हूँ। आओ मेरे साथ मेरे घर चलो, मेरे कुक्कू के दोस्त बन जाना और मेरे बेटे बन जाना। फिर वो बिल्लू को अपने घर ले आते हैं। बिल्लू घर आकर भी रो रहा था। वो अपनी माँ को बहुत याद कर रहा था। प्यारे बच्चों, माँ तो सबको बहुत याद आती है और बहुत प्यार करते हैं ना हम सब अपनी माँ से। अरे लाइक करो वीडियो को भाई और चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो। और फिर कुक्कू ने कहा, आप चुप कर जाओ, आप ना रो, आपका नाम क्या है? तो बिल्लू कहता है, मेरा नाम बिल्लू है। और फिर टूनी चिड़िया उसके लिए घास लेने चली जाती है, क्योंकि वो तो दाना खाते हैं लेकिन बिल्लू घास खाता है। फिर टूनी चिड़िया उसको घास ला कर देती है और बहुत प्यार करती है और कहती है, बस बेटा अब रोना बंद कर दो, आज से मैं तुम्हारी माँ हूँ और कुक्कू तुम्हारा भाई है। लो दाना खाओ, बल्कि घास खाओ, दाना तो हम खाते हैं। और बिल्लू घास खाने लगता है। वो बहुत खुश होता है कि उसको उसकी माँ की जगह एक माँ मिल गई और एक प्यारा सा भाई भी मिल गया। वो घास खाता है तो टूनी और कुक्कू उसको बहुत प्यार से देखते हैं। फिर वो घास खाकर थोड़ा चुप होता है और कहता है, क्या वाकई में मैं आपको अपनी मम्मा कह लूँ? और टूनी कहती है, हाँ हाँ, तुम मुझे अपनी मम्मा कहो और कुक्कू तुम्हारा भाई है। और बस आज से तुमने यहीं रहना है, मैं तुम्हें स्कूल भी दाखिल करवा दूँगी और फिर तुम कुक्कू के साथ स्कूल जाया करना। और ये सुनकर बिल्लू बहुत खुश होता है और कुक्कू तो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और उसके गले लग जाता है। टूनी भी बिल्लू को बहुत प्यार करती है। कुक्कू कहता है, तुम तो मेरे बहुत अच्छे भाई हो, आज से हम दोनों दोस्त हैं। और बिल्लू कहता है, मैं तुम्हारे साथ जंगल की सैर करूँगा और तुम्हें अपनी पीठ पर बिठाकर जंगल की सैर करवाया करूँगा। और सब बहुत खुश होते हैं। प्यारे बच्चों, कहानी अच्छी लगी है ना? तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि हम अच्छी अच्छी कहानियाँ आपके लिए लाते रहें। और वीडियो को लाइक किया कि नहीं किया? अरे भाई, आप कितने सुस्त हैं। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, बहुत सारे लाइक होने चाहिए।